नमस्कार दोस्तों, मेरे इस फूड चैनल जयास रसोई में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम बना रहे हैं इंस्टेंट रसमलाई। इस रेसिपी में मैंने रसगुल्लों का यूज़ किया है। ये रसमलाई बाज़ार से ली हुई रसमलाई से कहीं ज़्यादा टेस्टी बनती है और बहुत हेल्दी भी रहती है। तो चलिए इसे झटपट बनाते हैं। इस रेसिपी को शुरू करने से पहले जिन्होंने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करें और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करें। तो आइए देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। 10 रसगुल्ले, 4 बड़ी चम्मच चीनी या फिर शुगर फ्री भी ले सकते हैं, 20 से 25 केसर, 4-5 इलायची जिनको कूट लेंगे, 1 लीटर फुल फैट मिल्क और 2 चम्मच मिल्क पाउडर, स्लाइस किए हुए ड्राई फ्रूट्स। अपनी पसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट यूज़ कर सकते हैं। हमने 5 कप पानी बॉईल होने के लिए रख दिया है और जब पानी बॉईल होने लगे तो हम रसगुल्लों को अच्छे से निचोड़ कर उसमें एक एक करके ऐड करेंगे और उसे 10 मिनट के लिए पकने देंगे। रसगुल्लों को जब हम पानी में बॉईल करते हैं तो रसगुल्ले बहुत सॉफ्ट हो जाते हैं और इसमें मिल्क अच्छे से सोक कर लेता है। जब आप इसे मिल्क में ऐड करेंगे तो इसमें बहुत अच्छे से सोक करेगा वो। इसी बीच हम 1 लीटर दूध बॉईल होने के लिए चढ़ा देंगे और अब देखिए ये रसगुल्ले वाला पानी बॉईल होने लगा है तो हम इसे अब बंद कर देंगे फ्लेम को और इसको निकाल कर इसे एक छन्नी में छान लेंगे और इसे अच्छे से निचोड़ कर साइड रख लेंगे। देखिए ये दूध भी अब बॉईल होना स्टार्ट हो चुका है तो हम इसका फ्लेम मीडियम कर देंगे और इसे इसके साइड्स को अच्छे से स्क्रैप कर करके और इसे पकाएंगे। दूध को अच्छे से स्क्रैप करके पकाना है, नहीं तो ये बर्तन में चिपक सकता है। अब हम इस दूध में केसर डालेंगे। जो केसर हमने लिया था वो इसे ऐड करेंगे इसमें। अब हम इसमें इलायची डालेंगे जिसको हमने क्रश करके ऐड किया है और अब इसे पकने के लिए थोड़ी देर छोड़ देंगे। हमें दूध की क्वांटिटी को बिल्कुल आधा करना है। ये देखिए केसर ने रंग छोड़ना स्टार्ट कर दिया है और इसमें बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है। हम इसे चलाते रहेंगे, इसे अच्छे से चला के इस तरह से चलाना है इसे और चला के मिक्स करते रहना है। अब हम इसमें शुगर ऐड करेंगे। आप चाहें तो शुगर फ्री भी ले सकते हैं। हमने 4 चम्मच चीनी ऐड किया है इसमें। इसे अच्छे से मिक्स करें आप। और अब अगर आपको केसर या इलायची का फ्लेवर पसंद नहीं है तो आप इसे स्किप कर सकते हैं और आप इसमें गुलाब जल और केवड़ा वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसमें स्लाइस किए हुए ड्राई फ्रूट ऐड करेंगे। आप अपने पसंद का कोई भी ड्राई फ्रूट ले सकते हैं। और ये देखिए हमने मिल्क पाउडर को इसी दूध में मिक्स कर लिया है और अब हम इसे ऐड करेंगे। ये देखिए अब रेडी हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके जो रसगुल्ले हमने निचोड़ के रखे थे वो इसमें ऐड करेंगे। बहुत आराम से ऐड करना है और इसे आराम से इसको हल्के हाथों से मिक्स करना है और इसे डिप होने के लिए थोड़ी देर छोड़ देना है। फ्लेम को ज़रूर बंद कर दें। डिप हो जाने के बाद इसे थोड़ी देर ढक के रख दें। ये बिल्कुल अच्छे से अब डिप हो जाएगा। कुछ देर आप इसको ठंडा होने के लिए छोड़ दें। आप इसे अभी तुरंत भी खा सकते हैं या फिर आप इसको फ्रिज में रख के ठंडा करके भी खा सकते हैं। जैसा आपको पसंद है आप इसे ले सकते हैं। ये बिल्कुल खाने के लिए रेडी है। अब इसे ठंडा कर लें। ठंडा हो जाने के बाद इसे केसर और स्लाइस किए हुए पिस्ता और बादाम से गार्निश करके सर्व करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियो। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो मेरे इस चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और नए वीडियोस की नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकन प्रेस करें।